स्पार्क प्लग को देखकर आप लोग ये बताएं कि स्पार्क प्लग क्या कंडीशन बता रही है। जी हाँ दोस्तों, ये बजाज पल्सर, होंडा शाइन, सुपर स्प्लेंडर बाइक जैसे में लगने वाली ये स्पार्क प्लग है। देख सकते हैं ये स्पार्क प्लग जो आप ऊपर देख रहे हैं ये ऑयल से भिगा हुआ है। इसके साथ ही यहाँ पे काफी ज्यादा ब्लैक कार्बन डस्ट इसके ऊपर बैठा हुआ है। पे डस्ट बैठा हुआ नजर आए तो दोस्तों आप ये समझ लें कि हमारे बाइक की जो पिस्टन रिंग है वो डाउन कर गई है। रिंग जो है कमजोर हो गया है, इंजन से ऑयल घट रहा है, तो आपको इसके लिए इंजन का काम कराना होगा। यहाँ पे पिस्टन रिंग आप लोगों को बदलवाना चाहिए, जो आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। दोस्तों अगर आप इंजन का काम नहीं कराते हैं तो आपकी बाइक की स्टार्टिंग प्रॉब्लम करने लगेगी। रास्ते में चलते हुए हो सकता है कि बंद हो जाए, क्योंकि यहाँ से करंट छोड़ने लगता है। जो करंट ऊपर की ओर जाना चाहिए ऊपर नहीं जाके ये साइड की ओर बिखर जाएगा और आपकी बाइक स्टार्ट नहीं होगी। वीडियो को जरूर लाइक कर दें और शेयर कर